अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल अपना विलेज टीवी में खुशामदीद। मैं हूँ हाफिज़ औरंगज़ेब। आज मैं आपके साथ जो वीडियो शेयर कर रहा हूँ वो है mf260 ट्रैक्टर है। उसके स्टंट आपको दिखाएंगे। ये 260 के ड्राइवर हैं अली रज़ा भाई। ये आपको ट्रैक्टर के स्टंट करके दिखाएंगे। ठीक है बैठो भाई जान। ठीक हो गया। बस ठीक है।